Hi, today we'll be understanding how the GST system actually works. Firstly, to understand the concept of GST and its working, you need to understand a concept called as input tax credit. Once you understand this, which is actually the backbone of the entire GST law, then you will be able to understand the concept of GST. So let's begin with very simple examples. Firstly, can you tell me, have you ever bought anything directly from the manufacturer? Do today buyers, customers, purchasers directly buy from the manufacturers? Answer is no. There is a lot of intermediaries or intermediary businesses that come in, each of which makes a profit margin in between, or they make some value additions on the product in between. So it is possible that there is a raw material manufacturer. He sends his business to the supplier sends it to the manufacturer, then the manufacturer does some value addition, some improvement on the product, sells it to the wholesaler sells it to the retailer, and the retailers finally sells it to the customer. So here, at every stage, there is going to be some kind of a value addition in the price in the product. So let's understand, with the help of simple examples, how the GST system works. Here in this example, we are going to take as the GST rate is 18%. Okay, in the entire example, the GST rate is fixed at 18%. Now, firstly, let's say the manufacturer could be a producer, a farmer, a person who is making the primary sector, he's working in the primary sector, creates the goods, manufactures the goods, and further sells it to the distributor. He charges 1 lakh rupees for the goods, and GST rate being 18%, 18,000 will be taken as the GST, and the invoice value will be 1,18,000. Now that is it, the first leg of the transaction is over. Simple. 1 lakh ka maal becha, 18,000 GST lagi, 1,18,000 ka invoice bana. Ab isko hum log understand karte hain, yahi transaction ko breakdown karte hain, alag alag logo ke accounts mein kaise effect hua hoga. Sabse pehle, ye pura paisa, 1,18,000, kisne bhara hoga? The distributor has paid this 1,18,000 to the manufacturer. So let's see. In the distributor's account, first, in the distributor's account, he has paid 1,18,000, out of which he has paid 18,000 as GST. From the GST point of view, remember this, that the distributor has paid 18,000 on his purchases. This 18,000 can be called as input tax. It could be called as input tax, or simply a tax on his purchases. Tax on purchase. Are we clear with that? Distributor bought goods, paid 1,18,000. 18,000 GST the distributor has paid, which will be called as the input tax or your tax on his purchases. Simple. Ab usne payment kisko kiya? He made the payment to the manufacturer. So let's see the second part of the leg of the transaction, where the manufacturer ke account mein kaise effect ya reflect hua hoga. Manufacturer ko total 1,18,000 mila hoga. 1,00,000 usne khud ke liye rakh liya aur 18,000 GST wo apne paas rakhega. Ab uske paas mein he has collected how much GST? So he has collected 18,000 as GST, that is called as your output tax. So from the manufacturer point of view, he has sold the goods and collected 18,000 rupees as GST. From the manufacturer point of view, this is the output tax or the tax collected on sales. Now let's say the manufacturer had no purchase taxes, since he's a farmer or a primary sector, he's creating the goods, maybe he's cutting the goods and further selling. So let's say he has no previous taxes. So therefore this entire 18,000 he has collected, he will give it to whom? To the government. So now the manufacturer will make a payment of 18,000 to the government. Okay, so the manufacturer's account, he collects
18,000 GST called as his output tax, and he pays 18,000 to the government. अब थर्ड पार्ट यही ट्रांजैक्शन के अंदर गवर्नमेंट के अकाउंट में देखते हैं. गवर्नमेंट के अकाउंट में कितना पैसा आया होगा? मैन्युफैक्चरर ने 18,000 जीएसटी पे किया. यहां तक क्लियर? सो डिस्ट्रीब्यूटर पेड टू द मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर कलेक्टेड द जीएसटी अमाउंट एंड देन डिपॉजिटेड विद द गवर्नमेंट. अभी क्लियर? इतना सिंपल सा ट्रांजैक्शन का कितने सारे इफेक्ट्स हुए उसके, मैन्युफैक्चरर अकाउंट, डिस्ट्रीब्यूटर अकाउंट एंड फर्दर गवर्नमेंट अकाउंट. अब इसको आगे देखते हैं क्या होगा. अब डिस्ट्रीब्यूटर ने 118,000 भरा, उसमें से उसका इनपुट टैक्स, टैक्स ऑन परचेज 18,000 था. अब देखते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर तो बिजनेस ही कर रहा है, ही विल फर्दर सेल दीज गुड्स. लेट्स सी, द डिस्ट्रीब्यूटर सेल्स दीज गुड्स टू द होलसेलर. नाउ ऑब्वियसली वो थोड़े ज्यादा प्राइस में ही सेल करेगा. सो लेट्स से ही हैज सोल्ड इट फॉर 2 लाख रुपीज. 1 लाख का माल खरीदा, उसको फर्दर कितने में बेचा उसने? 2 लाख रुपए में. जीएसटी रेट 18%, तो 36,000 आया होगा. और इनवॉइस वैल्यू, इनवॉइस वैल्यू कितना बना होगा? इनवॉइस प्राइस 2,36,000. अब ये किसने पे किया होगा 2,36,000? द मैन्युफैक्चरर, द होलसेलर हैज पेड टू द डिस्ट्रीब्यूटर. ठीक है, 2,36,000. तो अगर हम लोग पहले होलसेलर का अकाउंट देखते हैं, होलसेलर के अकाउंट में, तो होलसेलर पेड 2,36,000, उसमें से जीएसटी 36,000 है. सो ही हैज पेड 36,000 ऑन हिज परचेजेस. दिस इन द होलसेलर्स अकाउंट विल बी काउंटेड एज व्हाट? व्हाट टैक्स आई टोल्ड यू? इनपुट टैक्स. इनपुट टैक्स इज नथिंग बट अ टैक्स ऑन हिज परचेजेस. तो होलसेलर ने गुड्स बाय किए, 2 लाख रुपए भरे और 36,000 जीएसटी भरा. होलसेलर विल से कि बॉस ये मेरा टैक्स ऑन परचेजेस है. नाउ हु हैज ही पेड दिस अमाउंट टू? होलसेलर ने किसको पे किया? डिस्ट्रीब्यूटर को. तो ये फर्स्ट पार्ट है. अभी हम लोग डिस्ट्रीब्यूटर के अकाउंट में जाके देखते हैं कैसे इसमें इफेक्ट हुआ होगा. खाली जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते डिस्ट्रीब्यूटर का जीएसटी अकाउंट. डिस्ट्रीब्यूटर ने कितना पैसा लिया? 2 लाख रुपए खुद के पॉकेट में डाला होगा और बाकी का 36,000 तो गवर्नमेंट को देना है. 36,000. सो डिस्ट्रीब्यूटर ने जब गुड्स बेचा, सो ही हैज कलेक्टेड हाउ मच जीएसटी? सो डिस्ट्रीब्यूटर हैज कलेक्टेड 36,000 जीएसटी एज अ आउटपुट टैक्स और अ टैक्स ऑन सेल्स. जब भी माल बिकता है, जीएसटी कलेक्ट होता है बाय द सेलर. सो द डिस्ट्रीब्यूटर हैज कलेक्टेड हाउ मच? 36,000. यू थिंक द डिस्ट्रीब्यूटर विल गो एंड डिपॉजिट दिस एंटायर 36,000 टू द गवर्नमेंट? यू थिंक ये 36,000 लिया तो सीधा जाके गवर्नमेंट में दे देगा? ही विल से वेट अ मिनट, मैंने भी तो परचेज किया तो मैंने भी तो टैक्स भरा था. सो वेन द डिस्ट्रीब्यूटर को भी तो उसने जीएसटी भरा हुआ यही गुड्स के ऊपर. इफ यू गो अप एंड सी, डिस्ट्रीब्यूटर विल से दैट बॉस, when I purchase the goods, I paid GST of 18,000 rupees, which is my input tax. I will take a credit set off of this amount. He'll tell the government that 36,000 मैंने collect किया, but मैंने already यही पैसे में से 18,000 आपको पहले ही दे दिया था, मैं सिर्फ balance भरूंगा. So he takes a credit of his tax on purchases called as input tax credit. And the balancing figure, the balance figure will be given to the government. So how much will he give to the government is 18,000? He will give 18,000 to the government. So abhi government ke account mein jaake dekhoge, the third part of the transaction. Third part of the transaction, government ke account mein jaake dekhte hai. Government ko sabse pehle manufacturer ne 18,000 diya. Abhi distributor ne 18,000 diya. तो मतलब गवर्नमेंट को 36,000 आ गया. ये जो 36,000 है जो होलसेलर ने डिस्ट्रीब्यूटर को पे किया, इसमें से 18,000 तो डिस्ट्रीब्यूटर ने पहले ही दे दिया था और 18,000 अभी दे देगा. तो गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं ये पैसे मिल जाते हैं बट इन पार्ट्स. यहां तक समझ में आया? तो हो क्या रहा है, बंदा बेच रहा है बट जो भी उसने पहले के टैक्सेस भरे हैं उसका वो क्रेडिट ले लेता है.
और सिर्फ बैलेंस ही भरता है गवर्नमेंट को. नाउ इफ यू गो, एक और बंदा है यहाँ पे जो हम लोग होलसेलर का अकाउंट देगा, डिस्ट्रीब्यूटर का अकाउंट देगा जीएसटी का, गवर्नमेंट का अकाउंट देगा. नाउ कैन यू टेल मी डिस्ट्रीब्यूटर का नेट अल्टीमेटली कितना अपने पॉकेट से पे कर रहा है वो? आंसर इज जीरो. देखो यहां पे क्या हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूटर का जीएसटी अकाउंट देखोगे तुम तो उसने पहले कितना पे किया था, 18,000 अपने पॉकेट से निकाला था. फिर बाद में ये जब 36,000 आया उसमें से ये 36,000 का उसने क्रेडिट ले लिया, मतलब सिर्फ 18,000 ही गवर्नमेंट को पे कर रहा है, मतलब 18,000 तो खुद के पास लग रहा है वो, तो उसने क्रेडिट ले लिया, कैप्ड 18,000. सो अल्टीमेटली नेट जीएसटी पेड उसके लिए कितना हुआ? इट इज जीरो. सो अल्टीमेटली द डीलर्स एंड अप पेइंग जीरो टैक्स, दे ट्रांसफर द बर्डन टू द बायर, बायर के ऊपर डाल देते हैं क्योंकि 18,000 भरा मैंने बट जब मैं अपने सेल्स पे कलेक्ट करूंगा वो पैसे रख लेता हूं तो नेट इफेक्ट जीरो होता है. सो डिस्ट्रीब्यूटर हैज अल्टीमेटली नॉट पेड एनीथिंग. सो इसका होता क्या है, 18,000 जब उसने पहले भरा तो नो डाउट उसका पैसा ब्लॉक हो गया, ही पेड फ्रॉम हिज पॉकेट ना, माल अभी तक बिका नहीं बट उसने परचेजेस पे भी टैक्स भर दिया, परचेजेस पे ही टैक्स भर दिया तो उसका तो पैसा ब्लॉक हो गया 18,000. बट उसको माइंड में इतना पता है जब मैं बेचूंगा ये सामान कलेक्ट करूंगा तब वो पैसा अपना एडजस्टमेंट हो जाएगा, उसको हम लोग बोलते हैं ITC, इनपुट टैक्स क्रेडिट. अब मुझे बताओ ये जो होलसेलर है, ये होलसेलर भी तो फर्दर सेल करेगा, ये भी तो बिजनेस ही कर रहा है. होलसेलर ने कितना इनपुट टैक्स भरा वाइल परचेजिंग? ही हैज पेड ₹36,000 GST. अब होलसेलर भी बोलेगा मेरे जेब से 36,000 गया बट कोई टेंशन नहीं है, कोई गम नहीं है, जब मैं फर्दर बेचूंगा ना मैं 36,000 का क्रेडिट ले लूंगा. सो लेट्स सी होलसेलर अभी फर्दर बेच रहा है तो क्या इफेक्ट आएगा. नाउ होलसेलर फर्दर सेल्स गुड्स टू द रिटेलर. अब कितने में बेच रहा है, ऑब्वियसली वो थोड़ा अपना मार्कअप प्रॉफिट मार्जिन हाई प्राइस पे बेचेगा. वो 2,00,000 का उसने लिया था, यहाँ पे 3,00,000 का भर रहा है जीएसटी 18%, तो 54,000 जीएसटी आएगा. अल्टीमेटली इनवॉइस प्राइस कितना होगा? इनवॉइस प्राइस 3,54,000. कैन यू टेल मी कौन किसको पे कर रहा है? रिटेलर इज पेइंग द होलसेलर. तो रिटेलर के अगर अकाउंट में जाएंगे, रिटेलर के अकाउंट में विच इज द फर्स्ट पार्ट, ही हैज पेड 3,54,000, उसमें से उसने पे किया ऑन हिज परचेजेस 54,000. कैन यू टेल मी ये 54,000 को हम लोग क्या बुलाते हैं रिटेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से? रिटेलर ने परचेज किया तो उसने ये भरा तो ही विल कॉल इट एज इनपुट टैक्स विच इज कॉल्ड एज योर टैक्स ऑन परचेजेस. अब ये 54,000 रिटेलर ने भरा, वो बोल रहा है जब मैं फर्दर बेचूंगा इसका मैं क्रेडिट ले लूंगा. ओके, रिटेलर ने किसको पैसा भरा ये? हु हैज द रिटेलर पेड दिस 3,54,000 टू? ही हैज पेड टू द होलसेलर. तो अभी नेक्स्ट हम लोग होलसेलर के अकाउंट में जाते हैं. सेकंड, होलसेलर के अकाउंट में जा रहे हैं. अब होलसेलर के अकाउंट में 3,00,000 से पूरा पॉकेट में रख लेगा वो, और बचा जीएसटी का. जीएसटी तो गवर्नमेंट की अमानत है, जीएसटी ही हैज टू गिव टू द गवर्नमेंट. सो ही विल से दैट आई हैव कलेक्टेड हाउ मच जीएसटी? ही हैज कलेक्टेड ऑन हिज सेल्स, ही हैज कलेक्टेड 54,000. द होलसेलर विल कॉल इट एज अ आउटपुट टैक्स और अ टैक्स ऑन सेल्स, ही हैज कलेक्टेड 54,000. यू थिंक द होलसेलर विल गो एंड पे दिस एंटायर 54,000 टू द गवर्नमेंट? ही विल से वेट अ मिनट, व्हेन आई परचेज आई ऑल्सो पेड टैक्सेस. द होलसेलर हैड पेड हिज टैक्स ऑन परचेज एज 36,000. सो 54,000 में से 36,000 खुद रख लेगा क्योंकि ही विल से 36,000 तो मैंने पहले भर चुका हूँ मेरे पॉकेट से, अब जो पैसा आया मैं मेरे पास रख लूँगा और गवर्नमेंट को मैं सिर्फ बैलेंस ही भरूंगा 18,000. सो वॉट इज ही डूइंग? ही इज कलेक्टिंग 54, टेकिंग अ क्रेडिट ऑफ the tax he has paid earlier which is called as input tax credit. It's a tax on his purchases.
एंड अल्टीमेटली ही विल पे 18,000 टू द गवर्नमेंट. सो गवर्नमेंट के अकाउंट में आते ही किसको पे कर रहा है? गवर्नमेंट को. सो लेट्स गो इन द गवर्नमेंट्स अकाउंट एंड सी व्हाट्स हैपनिंग. गवर्नमेंट के अकाउंट में सबसे पहले मैन्युफैक्चरर ने 18,000 भरा, फिर बाद में बैलेंस पार्ट कितना डिस्ट्रीब्यूटर ने 18,000 भरा, और अब 18,000 कौन भर रहा है? होलसेलर 18,000 भर रहा है. तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को 54,000 मिल ही रहा है. जो भी अल्टीमेट बायर है, बायर यहाँ पे अभी परचेजर ये है, ये 54,000 मिल रहा है, तो गवर्नमेंट को मिल जाता है 54,000. बट क्या वन शॉट में मिलता है? आंसर इज नो. 18,000 पहले मिला, अभी 18,000 मिला, फिर वापस 18,000 मिलेगा. सो ये 54,000 गवर्नमेंट को पार्ट्स में मिला. डीलर्स क्या करते हैं? पे करते हैं परचेज के टाइम पे, फिर सेल्स के टाइम पे उसका सेट ऑफ कर लेते हैं. दैट इज कॉल्ड एज इनपुट टैक्स क्रेडिट. अब रिटेलर व्हेन ही सेलिंग टू द कस्टमर, लेट्स सी. बिफोर दैट टेल मी वन थिंग, होलसेलर के अकाउंट में, जीएसटी अकाउंट में, होलसेलर के जीएसटी अकाउंट में कितना नेट जीएसटी पे किया उसने? लेट्स सी. होलसेलर विल से है कि बॉस, मैंने अर्लियर 36,000 पे किया था ऑन माय परचेज, अब मैं सेल कर रहा हूं तो मैं सेल में से क्रेडिट ले लेता हूं वो पैसे से, तो 36,000 वो रख लेगा. अल्टीमेटली ही विल एंड अप पेइंग नील जीएसटी टू द नील जीएसटी फ्रॉम हिज अकाउंट. ही पेड 36,000, ही टेक्स अ क्रेडिट ऑफ 36,000. सो अल्टीमेटली ही डजंट एंड अप पेइंग जीएसटी एट ऑल, एंटायर लोड इज ऑन टू द बायर. ठीक है, लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं, सी इफ यू कैन अंडरस्टैंड. नाउ द रिटेलर व्हेन ही हैज बॉट द गुड्स, ओके लेट्स से दिस इज द कस्टमर, सो दिस इज द अल्टीमेट कस्टमर. नाउ द रिटेलर ही सोल द गुड्स फॉर 5 लाख रुपीज, तो जीएसटी लगा होगा ये ट्रांजैक्शन के ऊपर 90,000 18% के हिसाब से, तो इनवॉइस प्राइस विल बी 5,90,000. अब कैन यू टेल मी किसने पे किया? कस्टमर पेड टू द रिटेलर. तो कस्टमर के अकाउंट में जाएंगे, इट इज व्हाट? ही पेड 5,90,000 एंड 90,000 एज जीएसटी. Now customer is the ultimate customer, he is not going to further sell it. So the entire load he will have to bear 5,90,000, wo ultimately usko hi rahega. Like you go to buy something and you pay the GST amount, that is it, final figure. Theek hai, tum uska koi credit nahi le rahe ho, ki tum further sell nahi karne wale ho. Consumer or a customer is a person who uses the goods for his own purpose. So ultimate load is on the customer. Ab customer ne kisko pay kiya? रिटेलर को. तो रिटेलर के अकाउंट में जाके देखते क्या होता है. रिटेलर क्या बोलेगा? ही हैज कलेक्टेड हाउ मच जीएसटी, टैक्स ऑन हिज सेल्स, हाउ मच ही हैज कलेक्टेड? 90,000. टैक्स ऑन सेल ऑफ द रिटेलर इज 90,000. यू थिंक द रिटेलर विल पे दिस फुल 90,000 टू द गवर्नमेंट? ही विल से नहीं, मैंने कितना पहले पे किया, मैं उसका क्रेडिट ले रहा हूँ. तो ही पेड ऑन हिज परचेजेस, व्हेन द रिटेलर परचेज द गुड्स, ही पेड 54,000. यहाँ पे जाके देखोगे प्रीवियस में रिटेलर पेड हाउ मच? 54,000, विच ही विल कॉल इट एज इज इनपुट टैक्स. रिटेलर इज पेइंग टू द होलसेलर 3,54,54 बींग द जीएसटी अमाउंट. इसका वो अभी क्रेडिट ले लेगा. कस्टमर के पास से 90,000 जीएसटी कलेक्ट किया. ही विल से फ्रॉम दिस 90,000, 54,000 आई हैव ऑलरेडी पेड टू द गवर्नमेंट, आई विल जस्ट पे द बैलेंस फिगर. तो बैलेंस कितना है? 36,000 वो जाके गवर्नमेंट को दे देगा. ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, और थर्ड पार्ट गवर्नमेंट के अकाउंट में जाके देखते कैसे हिट हुआ होगा. गवर्नमेंट को अभी कितना मिला? 36,000. उसके पहले होलसेलर ने पार्ट में भरा, इसने पार्ट में भरा, इसने पार्ट भरा, ऑल द प्रीवियस. गवर्नमेंट को ये पूरा 90,000 मिला. इफ यू एडेड अप ऑल 90,000 द गवर्नमेंट गॉट, बट डिड इट गो गेट इन वन शॉट? आंसर इज नो. एट एवरी स्टेज द गवर्नमेंट इज गेटिंग रेवेन्यू. तो मैन्युफैक्चरर व्हेन ही बॉट, ही पेड 18, डिस्ट्रीब्यूटर पेड 18, होलसेलर पेड 18, रिटेलर पेड 36. अल्टीमेटली द गवर्नमेंट गॉट 36,000, बट इन सर्टिन पार्ट्स. एंड इफ यू गो टू सी द रिटेलर्स अकाउंट, रिटेलर के जीएसटी अकाउंट में व्हाट ही विल से, बॉस आई हैव अर्लियर पेड 54,000,
अब जब 90,000 पैसा आता है, 94,000 पैसा आता है, तो ये 54,000 वो रख लेता है इसमें से, क्योंकि उसने पहले भरा हुआ था. सो ही विल टेक अ क्रेडिट ऑफ 54,000. द रिटेलर विल टेक अ क्रेडिट एंड अल्टीमेटली हिज नेट अमाउंट दैट ही हैज पेड इज निल. आई होप दैट इज क्लियर. सो वॉट इज हैपनिंग, एवरी पर्सन, इन शॉर्ट इफ आई टेल यू, एवरी पर्सन हु इज सेलिंग कलेक्ट्स जीएसटी एंड टेक्स अ क्रेडिट ऑफ वॉट ही हैज पेड अर्लियर ऑन हिज परचेजेस एंड ओनली द बैलेंस फिगर ही पेज टू द गवर्नमेंट. ओके, सो इफ यू सी फ्रॉम दिस एंटायर एग्जाम्पल, द एंटायर ऑल द डीलर्स इन बिटवीन एंड अप पेइंग जीरो जीएसटी एंड दे पे एंड दे टेक अ क्रेडिट. सो अल्टीमेटली नेट फिगर इज जीरो जीएसटी दैट दे पेड. अल्टीमेट एंटायर बर्डन इज ऑन टू द कस्टमर बिकॉज द कस्टमर इज पेइंग द फुल 90,000. नाउ इन योर एंटायर जीएसटी लॉज, इफ यू गो टू सी, देर आर वेरियस टॉपिक्स लाइक वेन डू यू नीड टू रजिस्टर, वेन डू यू नीड टू फाइल द रिटर्न्स, द ITC, वैल्यू ऑफ गुड्स, टाइम ऑफ सप्लाई. सो दीज आर ऑल दिस टॉपिक्स इन जीएसटी. बट बिटवीन ऑल ऑफ दिस, द हार्ट ऑफ द जीएसटी लॉज इज योर ITC. बिकॉज वो पूरे फ्लो में एक से दूसरे डीलर के पास में जाता है, तो हर बंदा सेल पे टैक्स कलेक्ट करता है, टैक्स ऑन सेल कलेक्ट करता है, टैक्स ऑन सेल्स कलेक्ट करता है एंड देन ही टेक्स अ क्रेडिट ऑफ द टैक्स पेड अर्लियर. तो टैक्स ऑन सेल ही टेक्स, विच इज कॉल्ड एज अ आउटपुट टैक्स. तो जैसे कलेक्ट करता हूं मैं, देन ये पैसे में से टैक्स ऑन परचेजेस माइनस कर देता हूं, विच इज कॉल्ड एज अ इनपुट टैक्स एंड अल्टीमेटली दिस बिकम्स माई GST पेएबल. नाउ इन योर एंटायर GST लॉज अबाउट ITC इज कवर्ड फ्रॉम योर सेक्शन 16 टू सेक्शन 21. सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट बिकॉज इमेजिन देर आर सर्टेन कंडीशंस गिवन ऑन व्हेन यू कैन टेक द क्रेडिट ऑफ योर इनपुट टैक्स. इमेजिन इफ अ डीलर इज नॉट अलाउड टू टेक अ क्रेडिट ऑफ हिज परचेजेस, तो उसको तो कितना बड़ा लॉस होगा. ही विल गेट अ शॉक दैट इज नॉट अलाउड. सो देर आर सम कंडीशंस टू बी फॉलोड. ये सब सेक्शन 16 टू 21 में दिया है, विच विल बी स्टार्टिंग एंड दैट इज इट दैट वी आर डन विद द कॉन्सेप्ट ऑफ GST. इट्स सुपर सिंपल. इट गोज फ्रॉम वन डीलर टू अनदर डीलर. एवरी टाइम यू मेक अ फॉरवर्ड सेल, यू टेक अ क्रेडिट ऑफ योर टैक्स पेड अर्लियर. द पर्पज ऑफ अलाउिंग योर क्रेडिट फॉर द टैक्स पेड अर्लियर इज टू अवॉइड कैस्केडिंग इफेक्ट और डबल टैक्सेशन. बिकॉज मैंने जब परचेज किया, मैंने वही गुड्स के ऊपर टैक्स भरा. अब जब सेल कर रहा हूँ, पूरे गुड्स पे वापस टैक्स लग रहा है, तो पहले का भी हो जाएगा, यहाँ पे भी हो जाएगा, तो प्राइस ऑफ द गुड्स विल इंक्रीज, इट विल अमाउंट टू डबल टैक्सेशन. इफ आई अगेन टेक अ सिंपल एग्जाम्पल, लेट से ITC, तुमको एक शॉर्ट में समझाता हूँ मैं. सोचो ये टायर है. अब ये टायर जब मैंने परचेज किया, ये रॉ मटेरियल्स था, इसके ऊपर मैंने टायर के ऊपर पे किया 50 रुपीज जीएसटी पेड. ओके, एंड ऐसे ही मैंने लेट्स से ये स्टीयरिंग भी परचेज किया था, म्यूजिक सिस्टम भी परचेज किया था, ऑल ऑफ दिस के ऊपर मैंने वापस 100 रुपीज GST पेड. दिस विल बी कॉल्ड एज माई इनपुट टैक्स विच इज योर टैक्स ऑन परचेजेस. सो जो कितना हो गया इनपुट टैक्स, इट इज ₹150. नाउ व्हाट हैपेंस व्हेन आई फर्दर मैन्युफैक्चर द कार एंड सेल दिस एंटायर कार इंक्लूडिंग द टायर्स एंड द स्टीयरिंग एंड द म्यूजिक सिस्टम. लेट्स से आई एम मेकिंग अ सेल ऑफ द कार, ऑब्वियसली इट विल बी फॉर मच हायर वैल्यू एंड आई कलेक्ट GST. सो लेट्स से टैक्स ऑन सेल्स, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज योर आउटपुट टैक्स. लेट्स से आई कलेक्टेड ₹200. एग्जाम्पल ले रहे कि भाई गाड़ी जब बेचा मैंने तो ₹200 कलेक्ट किया. नाउ टेल मी वन थिंग, इफ आई हैव कलेक्टेड 200, विल आई डिपॉजिट दिस एंटायर 200 टू द गवर्नमेंट? आई टेल द गवर्नमेंट, वेट, आई हैव ऑलरेडी पेड द टैक्स अर्लियर ऑन दिस टायर एंड दिस स्टीयरिंग एंड द म्यूजिक सिस्टम. सो आई विल नॉट पे दैट अमाउंट. आई विल टेक अ ITC ऑन इट, टैक्स ऑन परचेजेस जो भी थे मेरे, आई विल टेक अ इनपुट टैक्स
credit of that figure and I'll take 150. I have already paid you. So I'll take that credit, means I'll keep that in my pocket because I've already paid that amount to you. And 50 rupees I'll pay now. So the government gets 50 early, 150 earlier and 50 now. Sir, what if the government did not allow this credit? ये जो credit है कि भाई ठीक है जो तुमने पहले भर दिया उसका credit नहीं होता. So what will happen? Tire पे तो tax लगा, फिर गाड़ी पे whole figure पे including the tires and the steering and the music system पे again tax लगाओगे. So it will amount to double taxation because the tires are already taxed and the full car including all these parts are taxed again. So it will amount to cascading effect, will increase the price of the goods. And then ultimately we will not be able to compete internationally because internationally everywhere they give a credit for your purchases. So that is it about GST and its working. Next we'll be starting with the GST conditions on claiming ITC and its all provisions.